الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وعاد وثمود واصحاب الرس وقرونا بين ذلك كثيرا وكلا ضربنا له الامثال وكلا تبرنا تتبيرا سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم قصص القران کے سیریز کی سیریز کے اندر शुरू में अम्बिया कराम के वाक़ियात आए और इसे हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम तक अम्बिया के वाक़ियात को बयान किया गया। फिर इसी क़सस कुरान सीरीज में इंशाअल्लाह नबी अलैहिस्सलाम के बारे में भी कुछ बात रखी जाएगी ताकि क़सस कुरान का जो उनवान है वो तकमील को पहुँचे। लेकिन नबी अलैहिस्सलाम की बात शुरू करने से पहले कुछ और ऐसे वाक़ियात जो अम्बिया के नहीं हैं और कुरान में मौजूद हैं उनका जिक्र शुरू हो चुका है। जैसे पिछली दफ़ा हमने सुना اصحاب السبت ہفتے والے دن کا واقعہ اور مختلف واقعات، تو آج جو ہے اصحاب الرس اور ذوالقرنین کے بارے میں انشاءاللہ جو وقت ہوگا کی بات ہوگی۔ اصحاب الرس قرآن مجید میں ان کا دو جگہ ذکر ہے اور دونوں جگہ ذکر اس انداز میں ہیں کہ جہاں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ بھئی عاد کو، ثمود کو، فلاں فلاں قوم کو اور بہت ساری قوموں کو ہم نے تباہ کیا اس وجہ سے کہ انہوں نے نہ میری مانی نہ میرے نبی کی مانی، اپنے نبی کا مذاق اڑایا، اپنے نبی کی تکذیب کی، بات کو قبول نہ کیا، تو پھر ہم نے بھی جو ہے نا وہ برابر کر کے رکھ دیا ان کا معاملہ، وکل تبرنا تدبیرا، اور ہم نے ان سب کو ہلاک کر دیا۔ اصحاب الرس، رس کہتے ہیں کنویں کو، اصحاب الرس کنویں والے، یہ کون تھے، ان کا زمانہ کون تھا، کیا تفصیلات اور واقعات ہیں، قرآن مجید میں کہیں ذکر ہے، حدیث مبارکہ میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی اس کے بارے میں کچھ نہیں ارشاد کیا اصحاب الرس کون۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ علماء کے اندر دو طبقات ہیں، ایک طبقہ یہ کہتا ہے کہ قرآن مجید کا جو موضوع ہے نا، جو اس کا مقصد ہے، جس چیز کو اس میں واضح کرنا ہے وہ واضح نصیحت ہے، وہ واضح نصیحت ہے کہ بھئی پچھلی قوموں کے واقعات جو قرآن نے تسلسل سے بیان کیے ہیں کسی کے تفصیل کے ساتھ، اور کہیں تفصیل کم ہے، بہت تھوڑی مختصر، اور کہیں صرف نام ہے، یہ کیوں ہیں؟ مقصد یہ بتانا تھا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی جو امت ہے اور جو آپ کے مخاطب ہیں، یہودیوں کو آپ نے خطاب کیا، عیسائیوں کو آپ نے خطاب کیا، مشرکین مکہ کو آپ نے بتایا، اور دنیا کے بادشاہوں کو آپ نے خطاب کیا کہ نبی علیہ السلام اپنے مخاطبین کو، اپنی پوری امت کو، جو ایمان لانے والے ہیں اور نہ لانے والے، کھول کر ایک ایک بات بتا دیں، سمجھا دیں کہ پہلی امتوں کا حال، جنہوں نے اللہ کی بات کو مانا اور اپنے وقت کے نبی کی بات کو مانا، اللہ نے انہیں دنیا میں عزتیں عطا فرمائی اور آخرت کی عزتیں انہیں کی، اور جو سرکش لوگ ہوتے ہیں اور لاتوں کے بھوت ہوتے ہیں، باتوں سے نہیں مانتے، ان کو ڈرایا گیا کہ دیکھو پہلے جنہوں نے نہ مانا ان کے ساتھ یہی واقعات ہوئے، تباہ و برباد کر دیے گئے، اور آخرت کی مہم باتیں تو ابھی اور آنے والی ہیں جو اس سے زیادہ بڑی اور بری ہیں، زیادہ سخت ہیں، ٹھیک ہو جاؤ اور نبی کی بات کو مانو۔ قرآن مجید نے جو گزشتہ اقوام کا ذکر کیا، امتوں کا ذکر کیا، اس کا مقصد یہی ہے فاعتبروا یا اولی الابصار، تو امت، علماء امت کی ایک جماعت اس طرف گئی کہ بھئی جب مقصد پورا ہو رہا ہے، اصحاب الرس کا ذکر ان لوگوں میں آیا جنہوں نے نہ مانا، تو اس سے مقصد یہ مل رہا ہے کہ بھئی نہ ماننے والوں کے ساتھ کیا ہوا، تو ہم ڈر جائیں، ہم ماننے والے بن جائیں، تو اتنی بات اور اتنے ذکر سے مقصد تو ہو گیا پورا۔ اب جب نہ اللہ نے ذکر کیا نہ حدیث میں آتا ہے، تو ہمیں ضرورت ہی نہیں ہے کہ ان کا مقام کون سا تھا، ان کا علاقہ کون سا تھا، ان کا زمانہ کون سا تھا، نبی کون سے تھے، واقعات کیا تھے، حالات کیا تھے۔ تو ایک تو علماء امت کا یہ طبقہ ہے جو ٹھیک ہے، اس میں کوئی
अश्काल ही नहीं है कि भाई जो कुरान का मकसद है वो पूरा हो गया, जब अल्लाह ने बयान किया तो भाई हम क्यों उसके पीछे पड़े। फिर उलमा ने उम्मत ही के अंदर एक और भी शुरू से ही तबका मौजूद रहा कि जिनके दिल में ये था कि भाई ठीक है ना, अल्लाह पाक ने जिक्र किया ना नबी पाक ने बताया, लेकिन मना भी तो नहीं किया ना, हलाल तो है ना कोई तहकीक और जस्तजू करना कि हलाल मालूम हो जाए। तो उन्होंने इसके ऊपर काम किया। तो अस्हाबुर रस्क कौन थे, कहाँ थे, क्या वाकयात थे, बहुत मुतफर्रिक बातें हैं, सात आठ किस्म की बातें हैं और मुख्तलिफ किस्म के अकवाल हैं, ये थे और ये थे और ये नहीं थे और वो थे। तो उनमें से एक का मैं आपको जिक्र कर देता हूँ जो हज़रत मौलाना हिफ्ज़ुर रहमान से हारवी रहमतुल्लाह अलैह जिनकी किताब है क़ससुल क़ुरआन के तीसरे हिस्से में वाकया मौजूद है। उन्होंने बाकी भी तहकीक लिखी है और इस तहकीक को जो मैं पढ़ के सुना रहा हूँ उसके ऊपर उन्होंने कहा कि ये ज़्यादा बेहतर मालूम होती है, बाकी फिर भी इसके बाद भी हकीकत हाल अल्लाह ही जानते हैं। वो लिखते हैं कि मिस्र के एक मशहूर आलिम फर्जुल्ला जकी कुर्दी कहते हैं कि अर्स, ये जो लफ्ज़ है ना रस, अस्हाबुर रस्सी, रस जो है ये लफ्ज़ अर्स की तख़फ़ीफ़ है, उसकी शॉर्ट फॉर्म है, और ये उस मशहूर शहर का नाम है जो कफकास के इलाके में वाक़े है कि इस वादी अर्स में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने एक नबी को मबऊस फरमाया जिनका नाम इब्राहिम ज़रदश्त था। उन्होंने अपनी कौम को दीन हक की दावत दी लेकिन कौम चूँकि नाफरमान थी, ना मानी और अपने नबी की बात को छुटलाया और सरकशी और बगावत अख्तियार की, तो कौम को इसकी सज़ा दी गई और अल्लाह ने उनको तबाह कर दिया, ख़त्म कर दिया। इलाके के बारे में कहते हैं कि आज़रबाईजान का ये इलाका है और जहाँ इनका दावत का मैदान था, इब्राहिम ज़रदश्त इनकी दावत का मैदान आज़रबाईजान का था, फिर ये बढ़ते बढ़ते ईरान तक पहुँच गया, ईरान तक वसी हो गया। वो ये लिखते हैं कि इब्राहिम ज़रदश्त उनका जो सहीफा था, जो किताब थी, जो जिसमें बातें लिखी हुई थी, अब तो वो तहरीफ शुदा हो चुका, उसमें कुछ नहीं हकीकत साफ मालूम होती, उसमें बहुत तब्दीलियाँ हो गई, लेकिन वो ये कहते हैं कि आज के ज़माने में भी जो उनकी फारसी कदीम फारसी ज़ुबान में जो एक लिखा हुआ मकतूब मिलता है उसके अंदर ये बात मौजूद है और नबी अलैहिस्सलाम के बारे में और इस दीन इस्लाम के बारे में पेशींगोयाँ मौजूद, जिसका मफहूम ये है उस पेशेंगोई का जो इब्राहिम ज़रदश्त की किताब में लिखी हुई है कि अन करीब अरब में एक नबी अजीम मबूस होगा और जब उसकी शरीयत पर 1000 से ज़्यादा साल गुजर जाएंगे, दूसरा 1000 शुरू होगा, तो दीन में नई नई बातें पैदा होंगी, बिदात पैदा होगी। तो यहाँ से मालूम होता है कि ज़रदश्त की असल और जो असल तालीम थी वो हक थी, इसलिए उन्होंने नबी अलैहिस्सलाम की बेअसत की बशारत भी दी और ये तारीख इब्न कसीर ने इस बात को लिखा। इसके अलावा हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा, उन्होंने भी ज़रदश्त के बारे अस्हाबुर रस, ज़रदश्त नहीं, उन्होंने अस्हाबुर रस के बारे में आज़रबाईजान का इलाका फरमाया है कि ये इलाका है। तो ज़्यादा गुमान यही है कि इब्राहिम ज़रदश्त जो नबी थे उनके बारे में है और आज़रबाईजान में है, बाकी हकीकत अल्लाह ही जानते हैं। अब हम बात करते हैं कि इब्राहिम ज़रदश्त आजकल तो उनको मानने वाले मजूसी हैं कि बहुत सारी चीज़ें बाद में तब्दील कर दी गई, बदल के रख दिया गया और हकीकत को मिटा के रख दिया गया। तो इनके बारे में ये लिखते हैं कि बहुत सारे अदियान और उम्मतों के और हालात को देखने के बाद ये मालूम होता है कि इब्राहिम ज़रदश्त की जो असल तालीम थी वो अम्बिया कराम वाली ही तालीम थी और वो हज़रत यर्मिया अलैहिस्सलाम या दानियाल अकबर अलैहिस्सलाम के फैज़ याफ्ता थे। बाकी ये सब बातें अल्लाह बेहतर जानते हैं। अच्छा, इसमें इनका वक्त कौन सा था, मकाम कौन सा था, शख्सियत कौन सी थी, ये दो बातें आ गईं। वक्त कौन सा था, वक्त के बारे में कहते हैं कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से पहले का वक्त है, कुरान मजीद के अल्फाज से अंदाज से ये मालूम होता है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से पहले का वक्त है। अब यहाँ एक बात की तरह से वजाहत हो जाए कि ज़रदश्त नबी थे कि नहीं, बहुत ज़्यादा इसके बारे में कहना मुश्किल, लेकिन हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम तो पक्के नबी हैं, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम भी पक्के नबी हैं, इनका ईमान लाना, हमारा तो तमाम अंबिया पर ईमान है, ला नुफर्रिकु बैना अहदिन व रुसुली, हमें नाम पता है नहीं पता, हमारा सब पर ईमान है, जितने भी आए 1,25,000 आए या जितने भी आए।
लेकिन जिनका नाम मालूम और जिनकी किताबों के नाम मालूम, तालीम के मालूम, उनकी शरीयत पे भी आज अमल करना जायज नहीं, उनकी शरीयत पे भी आज अमल करना जायज नहीं। अमल होगा तो फकत दीन मुहम्मदी पर ही होगा और किसी पे नहीं। एक मरतबा हजरत मूसा, हजरत उमर रजी अल्लाह तआला तो रात का कोई सफा पढ़ने लगे, नबी सलाम ने नाराजगी का इजहार फरमाया, फिर कहने लगे रजी तो बिल्लाहि रब्बुम बिल इस्लामी दीन व मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नबी इस्लाम ने फरमाया कि आज मूसा भी होते तो दीन मुहम्मदी के बगैर चारा नहीं है, अमल इसी पे करते। तो इसमें हमें बहुत खुला और वाज़े रहना चाहिए, कहीं कोई जरदश्त के बारे में जैसे आके उनके बात मानने वाले उल्टे सीधे अकायद वाले हो गए तो वो कहीं शैतान किसी भी एंगल से हमला ना करे, ये ईमान की बात है, इसलिए हमें समझना चाहिए। अच्छा जी, एक सवाल जरा मैं टेक्निकल अंदाज से कर रहा हूँ, सादा नहीं कर रहा, दो जमा दो चार होते हैं ना, तो वो वाला नहीं कर रहा, जरा टेक्निकल अंदाज से सवाल कर रहा हूँ, तो तवज्जो के साथ सुनेंगे तो बात पूरी होगी, समझ में आएगी। अगर तौरात सही हालत में आ, पूरी सही हालत में आ जाए जैसे कि नाजिल हुई, इंजील जैसा नाजिल हुई जैसी नाजिल हुई वैसी पूरी पूरी आ जाए, तो उनके ऊपर पूरा 100% अमल करने वाला उसकी बख्शिश हो जाएगी आज के नहीं होगी, उसकी बख्शिश यकीनन उस अंदाज में हो जाएगी 100% के उस उन दोनों किताबों में लिखा हुआ है कि जब आखिरी किताब आ जाए और आखिरी नबी आ जाए तो उनकी मान, उन दोनों किताबों में और ज़बूर में भी यही लिखा हुआ है कि जब आखिरी नबी आ जाए, आखिरी उम्मत आ जाए, आखिरी किताब आ जाए, पिछली सब कैंसिल, अब वही माननी है। तो गोया आज अगर अवल तो ये सही किताबें मिल ही नहीं सकती, मुमकिन ही नहीं, आप ही जाएं तो उनकी तालीम ही यही है कि इस्लाम पर अमल किया जाए। एक अजीब हकीकत है, इन नहादा लशय अजीब, एक अजीब बात है, वो ये है कि दुनिया की जिस कौम ने भी पुराने मजीद, जिस कौम ने भी अपने नबी के साथ और उनकी तालीम के साथ इस्तेहज़ा किया, उनका मजाक उड़ाया और उनकी बात को ना माना, क्या हुआ? अल्लाह ने उन सबको मलिया मेट करके रख दिया, ख़त्म करके तबाह करके रख दिया, उनके वारिसीन को बताते रहे कि देखो तुम्हारे बड़ों ने ये किया, यही उनके साथ हुआ, लेकिन फिर उनके वारिसीन एक वक्त आता कि वही सब कुछ करते जो उनके बड़ों ने किया। आज और समूद के वाक़यात से हमें ये बात मिलती है, बनी इसराइल के वाक़यात से बात हमें बहुत ज़्यादा खुल जाती है। ये एक अजीब बात है कि उनको बता भी दिया कि देखो ये करने से तुम्हारे बड़ों के साथ ये हुआ था, संभल के रहना, लेकिन ये संभल नहीं सके, इन नहादा लशय अजीब, बार बार वो मामला चलते। दूसरा वाक्य जो आज जिक्र करना है, बैतुल मुकद्दस और यहूद। कुरान मजीद के अंदर जिक्र आता है, वक़वैना इला बनी इसराइल फिल किताब लतुफ़सिदुन्न फिल अर्ज़ मरतैन वलतअलुन्न उलुवन कबीरा फइज़ा जाअ वअदु उलाहुमा बअसना अलैहिम इबादल लना उली बअसिन शदीद फजासु खिलाल अद्दियार वकाना वअदुन मफ़ऊला। बनी इसराइल और बैतुल मुकद्दस और यहूद, इसके बारे में कुछ तफसीलात और उससे पहले कुछ बात। कुरान मजीद में बहुत सारे वाकयात अक़वाम आलम के जिक्र किए गए, बाज़ कौमों को तो अल्लाह ने जिक्र ही नहीं किया, और बाज़ का जिक्र किया तो कुछ तफसील के साथ किया, और बाज़ का बहुत मुख्तसर जिक्र किया, और बाज़ का फ़कत नाम ही है, जैसे अस्हाबुर रस का फ़कत नाम है। कुरान मजीद का असल मकसद क्या है? कुरान मजीद का असल मकसद है वाज़ और नसीहत, कि आँखों वाले इबरत हासिल करें और पिछली उम्मतों के अंजाम से डर कर अपने आप को सीधा कर लें। कुरान मजीद का यही उसलूब रहा है। कुरान मजीद कोई तारीख की किताब नहीं, जोग्राफिया की किताब नहीं, साइंस की किताब नहीं, फ़लसफे की किताब नहीं है, कि जो कुछ उन किताबों में होना ज़रूरी है वो कुरान में भी हो, कुरान पाक में भी हो। कुरान मजीद तो वाज़ और नसीहत के लिए है, समझाने के लिए है, आखिरत की याद और फिक्र दिलाने के लिए। तो उसी पॉइंट को अपने नुक्ते नज़र को सामने रखते हुए कुरान ने वाकयात बयान किए, ये नहीं कहा कि इतने साल पहले ये था, इस सदी में ये हुआ, उनकी तारीख नहीं बयान की,
कि भाई जोग्राफियाई तौर पर और बहुत सारे वक्त नहीं बताया जो असल बात थी उसको जिक्र किया। अच्छा, पुरानी मजीद ने जब इन बातों को जिक्र किया ना वाकयात को, तो इसके कई फायदे हुए। एक फायदा तो यही कि वादो नसीहत, दूसरा फायदा ये हुआ कि कुरान मजीद ने जैसे ज़ुल्करनैन के वाक़े को नकल किया और वाक़ात को नकल किया, तो उन वाक़ात के बारे में यहूदियों में या ईसाइयों में या पिछली कौमों में कुछ और चीज़ें भी शामिल हो गई जो गलत थी। जब कुरान ने उसको खोल के बयान किया तो गलत की इसलाह कर दी और वाज़ेह हो गया कि जो कुरान ने कहा है वो ठीक, वो बिल्कुल ठीक है। लेकिन काफिर लोग बहुत सारे ऐसे थे जो कुरान मजीद के बारे में जो ईसाई मुस्तशरिकीन है ना, ये प्रोपेगेंडा करते रहते हैं, और पहले तो बहुत ही ज़्यादा करते थे कि कुरान मजीद में जो वाक़ात हैं इनमें अक्सर नऊज़ु बिल्लाह हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद बयान कर दिया। ये जनाब वहाँ अरब के किस्से चलते थे, किस्सा गो होते थे, सारी सारी रात उनके किस्से चलते थे, तो नऊज़ु बिल्लाह नबी अलैहि सलाम ने उसको कुरान का हिस्सा किया। इस तरह के ये लोग जो है ना वो इल्ज़ाम और तोहमत। फिर हुआ क्या, हुआ ये कि जब ये आसार कदीमा, ये जो आर्कियोलॉजी और इसके साथ ही जियोलॉजी और ये डिस्कवरी का शौक़ और एक्सप्लोर करने का दुनिया को इसका शौक़, ये जब दुनिया में बहुत से लोगों को आया और उन्होंने उस पर लाखों नहीं, करोड़ों नहीं, अरबों रुपए नहीं, अरबों डॉलर लगा दिए, जिंदगियां लगा दी उस रिसर्च के ऊपर कि जी दुनिया को डिस्कवर करना है, और जब ये किसी जगह को पा लेते हैं कि अब यहाँ की खुदाई करनी है, वो खुदाई कैसे होती थी, वो कुल्हाड़ों से नहीं करते थे, वो मशीनों से नहीं करते थे, वैसे इतने एहतियात से करते थे जैसे हम ब्रश के साथ अपने दांत को साफ करते हैं या मिसवाक के साथ सुन्नत के मुताबिक अपने दांतों को साफ करते हैं कि दांत पर जरा सी रगड़ भी ना आए, तकलीफ भी ना हो, दांत भी साफ हो जाए, काम भी हो जाए और नुकसान भी ना हो। तो आप समझ लीजिए कि इस तरीके से जो है ना उन्होंने खुदाइयाँ की कि उनको क्या क्या चाहिए होता था। उनको अगर वहाँ कोई दीवार बनी हुई है, कोई बिल्डिंग बनी हुई है, या कोई हजरी कतबा है, पत्थर का लिखा हुआ कोई कतबा है जिसपे माइलस्टोन जिसे कह सकते हैं, जिसपे कभी तारीफ लिखी होती थी, कभी बादशाहों की तारीफ लिखी होती थी, कभी कुछ अशार लिखे होते थे, कुछ वाकयात लिखे होते थे, तो वो उनको चाहिए होते थे कि वो पत्थर भी सलामत रहे और उस पर जो नक्शो नगार बने हुए हैं या कुछ तस्वीरें बनी हुई हैं या तहरीर लिखी है वो भी वाले रहे, वो भी ख़राब ना हो। फिर उसको उनका काम होता था हासिल करके डीकोड करना, वो एक अलग रिसर्च होती थी, एक एक कदबे को हासिल किया, हासिल करने में बरसों लगे, उसके बाद उसको डीकोड करने में अलग से बरसों लगे। तो ये बहुत बड़ा काम चल रहा है, होता चला जा रहा है, और यकीन करेंगे आप इस बात का कि जितना ये काम होता चला जा रहा है, ये मेहनत करने वाले, रिसर्च करने वाले ये वहीं तक पहुंचते हैं जो कुरान ने 1400 साल पहले दिया, जितना कुरान ने बयान किया उससे आगे नहीं पहुंचते। एक तो ये मुखालफत में जाते थे ना, कभी चर्च पैट में बैठा हुआ पादरी उसने कह दिया ये तो गलत है, लेकिन जब रिसर्च की और वो खुला तो मालूम ये हुआ कि जो कुरान ने कहा और जिस कदर कहा, जो कहा और जितना कहा बिल्कुल सही। तो मुखालफत तो दूर की बात, ये एक हरम उससे आगे जा भी नहीं सके। तो ये कुरान मजीद की हक्कानियत की बहुत बड़ी दलील है। जितना ये डिस्कवर करते जा रहे हैं, एक्सप्लोर करते जा रहे हैं दुनिया को, उतना कुरान खुलता चला जा रहा है, उसकी हक्कानियत वादे होती चली जा रही है। फिर और गौर करें, एक तो कुरान मजीद की नाकाबिल तर्दीद शहादत बन रही है इस किस्म की मेहनत। दूसरा क्या है, दूसरा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुस्तफ़ा सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्चाई की और हक्कानियत की भी तो गवाही साथ ही बन रही है कि नबी अलैहिस्सलाम तो उम्मती और उम्मी, नबी अलैहिस्सलाम उम्मी थे और अरब के इलाके में थे जहाँ इस किस्म के उलूम का वजूद कहीं दूर दूर तक ना था। तो नबी अलैहिस्सलाम ने अपनी मुबारक ज़ुबान से जो ऐसे वाक़यात पुरानी उम्मतों में बयान कर दिए जो लोगों के इल्म में ना थे, और आज वो खुलते चले जा रहे हैं, और उन्होंने जो उसको एक्सप्लोर किया तो आंखों से देखा, मुशाहिदे की हद तक यकीन हो गया, तो उन्हें इकरार करना पड़ा कि खुदा भी ठीक, कुरान भी ठीक और नबी की बात भी ठीक।
ये काफिर का इकरार है। तो कुरान मजीद ने जो और बहुत सारे वाकया जिक्र किए तो वहां बनी इसराइल के बारे में भी जिक्र किया कि इनको इनके अंबिया ने पहले बता दिया था कि देखो जब तक ठीक रहोगे तुम्हारे साथ मामला ठीक रहेगा, और जब तुम बिगड़ जाओगे और फसाद पैदा करोगे, तुम जिना, हरामकारी, झूठ, चुगली और कौमी एतबार से बड़े बड़े गुनाहों में मुब्तला हो जाओगे और एलानिया गुनाह करने लगोगे, बल्कि गुनाह करके फख्र करने लगोगे, जब तुम्हारी पूरे कौम का मिजाज ये बन जाएगा तो याद रखना तुम्हें बलिया मेट किया जाएगा, तुम्हें भी और बैतुल मुकद्दस जिसे तुम इज्जत देते हो, तुम्हारे इज्जत का मकाम है, ये तुम्हारे दुश्मनों से उसको भी खराब किया जाएगा। जूतों समेत अंदर आएंगे और वो तुम्हें नुकसान पहुंचाएंगे और तुम्हारे इस मुकद्दस जगह को भी पामाल करेंगे, ईंट से ईंट बजा देंगे। ये बनी इसराइल को कहा गया। अब बैतुल मुकद्दस क्या है जी? बैतुल मुकद्दस एक अजीम मस्जिद है। कुरान मजीद में अल्लाह ने जिक्र किया, سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى। قرآن مجید میں اس کا ذکر اس لیے اس کی اہمیت اور بڑھ گئی, اور دوسری اس کی اہمیت اس لیے اور بڑھ گئی کہ اسراء جب معراج میں نبی علیہ السلام تشریف لے گئے تھے تو نبی علیہ السلام نے وہاں تمام انبیاء کو امامت کر دی, تو مسلمانوں سے پہلے یہود و نصارہ بیت المقدس کی عزت اور عظمت کرتے تھے, یہودی بھی آج بھی کرتے ہیں اور عیسائی بھی کرتے ہیں اور مسلمان بھی کرتے ہیں, لیکن اس واقعے نے جیسے ہی واقعہ معراج کا یہ معاملہ آیا اب مسلمانوں کے لیے اور زیادہ بیت المقدس کی اہمیت بڑھ گئی۔ اچھا مسجد اقصی کو اقصی کیوں کہتے ہیں؟ یہ بہت دور کی مسجد ہے, اقصی دور کی مسجد ہے, مسجد اقصی کہ وہ مکہ مکرمہ سے بہت دور تھی اس لیے اس کو مسجد اقصی کہا جاتا ہے۔ اب جہاں قرآن مجید نے بیت المقدس کا ذکر کیا مسجد اقصیٰ کا, وہیں آگے اللہ رب العزت نے بنی اسرائیل کے ساتھ ان معاملات کا ذکر کیا۔ قرآن نے کہا وَقَضَيْنَا إِلَىٰ بَنِي إِسْرَائِيلَ فِي الْكِتَابِ, اور ہم نے کتاب میں فیصلہ کر کے بنو اسرائیل کو اس بات سے آگاہ کر دیا تھا کہ تم زمین میں دو مرتبہ فساد مچاؤ گے اور بڑی سرکشی کا مظاہرہ کرو گے۔ جب ان دو واقعات میں سے پہلا واقعہ پیش آیا تو ہم نے تمہارے سروں پر اپنے ایسے بندے مسلط کر دیے جو سخت جنگجو تھے, وہ تمہارے شہروں میں گھس کر پھیل گئے, اور ایک ایسا وعدہ تھا جسے پورا ہو کر رہنا تھا, اور پھر ہم نے تمہیں موقع دیا کہ تم پلٹ کر ان پر غالب آؤ, اور ہم نے تمہارے مال دولت اور اولاد میں اضافہ کیا اور تمہاری نفری پہلے سے زیادہ تمہاری اولاد بڑھا دی, نفری بڑھا دی۔ اگر تم اچھے کام کرو گے تو سن لو تمہارا ہی فائدہ ہے, گناہ برے کام کرو گے تو تمہارے لیے ہی برا ہوگا۔ چنانچہ جب دوسرے واقعے کی میعاد آئی تو ہم نے دوسرے دشمنوں کو تم پر مسلط کر دیا تاکہ تمہارے چہروں کو بگاڑ ڈالیں, تمہاری مسجد میں اسی طرح داخل ہوں جس طرح پہلے لوگ داخل ہوئے تھے, اور جس چیز پر ان کا زور چلے اس کو تہس نہس کر کے رکھ دیں۔ عین ممکن ہے کہ اب تمہارا رب تم پر رحم کرے, لیکن اب تم وہی کرو گے جو پہلے بھی تم نے کیا تھا, تو یاد رکھنا وَإِنْ عُدْتُمْ عُدْنَا, تم وہی کرو گے تو پھر ہم وہی کریں گے اور تمہارے لیے ذلت و رسوائی مقرر ہوگی۔ ان آیات میں ان کی تفصیلات میں انشاءاللہ ہم ابھی جاتے ہیں, خلاصہ اس کا میں پہلے عرض کر دوں کہ اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں بتایا بنی اسرائیل کو کہ دیکھو تمہارے پہلے انبیاء نے آسمانی کتابوں میں اور آسمانی صحائف میں تمہیں کھول کھول کے بتا دیا تھا کہ تمہارے ساتھ یہ ہونا ہے اگر تم ٹھیک نہ ہوئے, اور پھر وہ پہلی مرتبہ بھی ہوا, پھر تم 70 سال یا 100 سال بابل میں رسوا ہوتے رہے, پھر تمہارے پر ہم نے رحمت کی, تم نے توبہ طائب ہو گئے, تم نے معافی مانگی, ہم نے تمہیں دوبارہ عزت دے دی زمین کے اوپر, مال دولت اولاد تمہارے تم جتھے بن گئے, تمہیں سب کچھ دے دیا, پھر تم نیکی کی زندگی گزارنے لگے کچھ, لیکن تم واپس پلٹ گئے, دوبارہ تم نے نافرمانی کی, سرکشی کی, انبیاء کو مذاق اڑایا, ان کی تعلیم کا مذاق اڑایا, ان کی سنتوں کا مذاق اڑایا, حتیٰ کہ تم ان کو قتل کرنے لگ گئے, تم نے شریعت موسوی کی بھی تکذیب کی, تم نے شریعت عیسوی کی بھی تکذیب کی, ہم نے بتا دیا تھا کہ دوبارہ اگر تم نے کیا پھر تم ذلیل کیے جاؤ گے, لیکن تم نہ مانے, تم نے کیا پھر تم دوبارہ اسی طرح ذلیل و رسوا کیے گئے۔
हमने अपने तुम्हारे दुश्मनों को तुम्हारे ऊपर भेजा, जिन्होंने दोबारा तुम्हें सख्त ताराज कर दिया, तहस नहस करके रख दिया, यरूशलेम की और बैतुल मुकद्दस की ईंट से ईंट बजा कर रख दी, और तुम्हें जलील और रुसवा किया, तुम्हें बेहिसाब कत्ल भी किया। देखो तुम्हें सारी बातें याद है ना, शरीयत मूसवी को तुम ठुकरा चुके, शरीयत ईसवी को तुम ठुकरा चुके, अब ये आखिरी वो शरीयत है जो पहले दोनों में तुम्हें बताया गया है। अब भी हम तुम पर रहम कर देंगे, तुम्हें दीन और दुनिया की और आखिरत की इज्जतें दे देंगे, लेकिन तुम अब मेरे महबूब पर ईमान ले आओ। अब तुम पुरानी अपनी कजरवी को और अपनी गुस्ताखाना बातों को छोड़ दो, ठीक हो जाओ, मान लो, तो हम तुम्हारे साथ वादा करते हैं तुम हमारी रहमतों में शामिल हो जाओ। लेकिन अगर तुमने वही किया जो पहले तुमने किया है दो मरतबा, तो सुन लो, वही तुम उदना, अगर फिर तुम वही करोगे तो फिर हम भी वही करेंगे जो पहले दो मरतबा कर चुके। तो यहूदियों ने क्या किया, नबी अलैहिस्सलाम के खिलाफ साजिश की। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना में जब आए तो दुश्मनों से मिलके साजिशें की, वैसे साजिशें की। फिर अल्लाह ने क्या किया, वही तुम उदना, तीसरी मरतबा क्या हुआ कि इनके जो कबीले थे मदीना में, कबीला बनू नजीर था, बेनकार था और बनू कुरैज़ा था, इनको फिर मदीने से निकाल के ख़त्म कर दिया गया और ज़िल्लत और रुसवाई मिली। खैबर चले गए, वहाँ जाके इन्होंने फिर वही मामलात किए, तो खैबर जाके भी फिर इनकी वहाँ पिटाई की गई और फिर ये खैबर से भी वहाँ पीछे निकाल दिए गए जज़ीर अरब से। ये क्यों हुआ था, वही तुम उदना, कि तुम वही करोगे फिर हम भी वही करेंगे, क़यामत तक मामला ऐसे ही है। तो ये इस सारी तफसील का खुलासा है। अब इसमें कुछ वाकयात और हैं, मैं इंशाल्लाह वो भी आपको सुनाता हूँ, लेकिन एक और बात इबरत की बताऊं, ये कुरान मजीद ईसाई और यहूदियों के लिए नाजिल नहीं हुआ। कुरान मजीद के वाकयात जिसमें हम यहूदियों की बात सुन रहे हैं और अभी तफसीलात लिखेंगे, इसमें हमारे लिए इबरत का निशान है, हमें क्यों बताया जा रहा है। उन्होंने तो नहीं माना, लेकिन आज हम भी नहीं मान रहे। एक अजीब बात दिल के कानों से सुन लीजिए, इस रोई जमीन के ऊपर दो मस्जिदें ऐसी हैं जिन्हें क़िबले का जो है ना वो शान मिली, एक बैतुल मुकद्दस और एक बैतुल्लाह शरीफ, दो ही मस्जिदें, तीसरी तो कोई नहीं है। कि किसी और मस्जिद की तरफ किसी उम्मत ने कभी किसी जमाने में अल्लाह के हुक्म से रुख करके क़िबला उसको बनाया हो, ऐसा तो नहीं है ना। एक बैतुल्लाह है और एक बैतुल मुकद्दस, इन दोनों के हिफाजत के बारे में ना अजीब कानून है, और दोनों कानून अलग हैं, दोनों कानून अलग हैं। बैतुल्लाह की हिफाजत के बारे में कानून क्या है, अल्लाह ने इस उम्मत के पहले रखा, उसकी हिफाजत अपने दिल में रखी हुई है। एक आया था बादशाह अब्रहा हाथियों को लेके, अल्लाह ने इंसानों से मदद नहीं ली, उसको अपने लश्करों में से एक लश्कर भेज कर खत्म करवा दिया। तो बैतुल्लाह शरीफ की हिफाजत की जिम्मेदारी अल्लाह ने ली हुई है, लेकिन बैतुल मुकद्दस का मामला क्या है, ये यहूद का कबला रहा, जब पहले इसको तबाह किया गया तब भी और बाद में भी, इनका इसका मामला क्या है। ये आगे चीज़ें साबित होंगी, जाहिर होंगी, लेकिन गौर करने की बात यह है कि जब मुसलमानों ने, उस वक्त तो यहूदी मुसलमान ही कहेंगे ना कि मान अल्लाह के मानने वालों ने, वक्त के नबी की मानने वालों ने, जब जब अल्लाह की और वक्त के नबी की बात मानने वालों ने, गोया के मुसलमानों ने अल्लाह की बात को माना, ये बैतुल मुकद्दस मुसलमानों के पास था। और जब जब इन्होंने सरकशी की, ये बेहयाई में, बेगैरती में, और हराम को हलाल, हलाल को हराम करने में, और सुन्नत को छोड़कर, नबी के तरीके को छोड़कर मनमानी बातों में और रसूम और रिवाज में पड़ गए, और इन्होंने हक को छोड़ दिया, तो क्या हुआ, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमेशा दोनों दफा जो कुरान के अंदर आता है कि दुश्मनों को भेजा, दोनों दफा काफिर दुश्मन थे, दोनों दफा काफिर दुश्मन थे, एक दफा भी मुसलमान नहीं था। पहली दफा बुतपरस्त था, बुतपरस्त था, और दूसरी दफा वो तैतूस था कि टैटस था, वो ईसाई था, दोनों दफा जो है मुशरिक थे। उनके जरिए फिर अल्लाह ने मुसलमानों की, उस वक्त के मुसलमानों की, ईमान वालों की, मुसलमान कहने ईमान, उनकी पिटाई करवाई।
और बैतुल मुकद्दस ने उनसे छीन लिए। आज भी बैतुल मुकद्दस हमारे पास नहीं है, ये वही सिलसिला है कि हमने अल्लाह के हुक्म और नबी के तरीके को छोड़ा हुआ है, अल्लाह ने दुश्मनों के जरिए फिर हमसे वो छीन लिया। आज मुसलमान जैसे उमर फारूक रजी अल्लाह तआला ने बैतुल मुकद्दस को फतह किया था, तो जब दूसरी दफा बैतुल मुकद्दस को तख्तो तराज किया वो 33 में क्या हुआ था, उसके बाद कई सौ साल तक बैतुल मुकद्दस बिल्कुल वीरान पड़ा रहा। अगर उमर फारूक रजी अल्लाह तआला ने जो बैतुल मुकद्दस को फतह किया उसको आबाद नहीं था, उसके बाद फिर उन्होंने आबाद। तो मालूम हुआ क्या कहना चाह रहा था जी, दो रगले हैं और दोनों के तरीके कार हिफाजत के मुख्तलिफ हैं। बैतुल्लाह का तो अल्लाह ने अपने जिम्मे लिया हुआ है, हमने तो बैतुल्लाह शरीफ को आज पिकनिक पॉइंट बना लिया, और नाऊज़ बिल्लाह बुरा मत मानिएगा, मैं बावजूद अल्लाह को हाजिर नाजिर जान के बात कर रहा हूँ, डेट पॉइंट भी हमने उसको बनाया हुआ था, सिर्फ पिकनिक नहीं, बहुत हमने बेहरमतियाँ बैतुल्ला शरीफ की हैं, लेकिन वो अल्लाह की हिफाजत है। लेकिन बैतुल मुकद्दस के बारे में मामला नहीं है, अल्लाह का कानून कुछ और है कि जब मुसलमान उम्मत, ईमान वाली उम्मत जो है ये नेकी तकवर पर होगी तो ये मुसलमानों के पास होगा, और जब ये नेकी तकवर पर नहीं होगी तो अल्लाह दुश्मनों को खुद मुसल्लत करेंगे, मुसलमानों से छीन लिया जाएगा। अल्लाह हमें सही समझ आता फरमाए। तो जिस तरह यहूदियों ने ना माना, आजकल हमारा हाल भी बगावत की तरफ, उसी तरह हम भी मानने वालों में से कम हैं। अच्छा जी, कुरान मजीद में आता है कि हमने किताब सुहफ अंबिया में बनी इसराइल को इस फैसले की खबर दे दी थी कि तुम जरूर मुल्क में शर और फसाद फैलाओगे, और तुम्हारे ही सख्त दर्जे की सरकशी की वजह से वो वक्त आएगा कि तुम्हें जलील करके रख दिया जाएगा। अलकिताब से मुराद बनी इसराइल के वो सहीफे हैं, और मौजूदा तौरात के अंदर यशया अलैहिस्सलाम, यर्मिया अलैहिस्सलाम, हज़कील अलैहिस्सलाम और ज़करिया अलैहिस्सलाम, ज़करिया अलैहिस्सलाम के भी कई नबी हैं नाम के, एक से ज़्यादा हैं, और हज़रत दानियाल, अकबर और असगर वो भी एक से ज़्यादा हैं। उनके सहीफों में आज भी तौरात में ये बात लिखी हुई मौजूद है कि यशया इब्ने अमूस, जो उसने यहूदा और यरूशलम की बाबत यहूदा के बादशाहों अजिया और युकान और हस्तिया के दिनों में देखी, तो कहा सुनो ए आसमानों और कान लगा दे ए जमीन के खुदावंद यूं फरमाता है कि लड़कों को मैंने पाला और पोसा, फिर उन्होंने मुझसे सरकशी की, बैल अपने मालिक को पहचानता है, गधा अपने मालिक की चरागाह को पहचानता है, मगर बनी इसराइल नहीं जानते अपने रब को, मेरे लोग कुछ नहीं सोचते, आ खताकार गुरो, एक कौम जो गुनाहों से लदी हुई है, बदकारों की नस्ल, खराब औलाद, कि उन्होंने खुदाविन को तर्क किया और इसराइल के कुद्दूस को हलाक जाना और फिर उसमें बिल्कुल फिर गए, तुम्हारा मुल्क उजाड़ है, तुम्हारी बस्तियां जल गईं, परदेसी लोग तुम्हारे जमीन को तुम्हारे सामने निकलते हैं, वो वीरान है, गोया कि उसे अजनबी लोगों ने उजाड़ा है और सहून की बेटी छोड़ दी है। इस तरह तौरात के अंदर मुख्तलिफ जगहों पर यह पेशींगोइयों का जिक्र, कुरान मजीद ने तो फकत इतना कहा कि वक़ौइना इला बनी इस्राइल फिल किताब, कि किताब के अंदर तुम्हारे सहीफों के अंदर ये बात मौजूद है, और आज भी जितने भी तौरात मौजूद हैं और इंजील मौजूद हैं उनके अंदर इस किस्म की पेशींगोइयाँ उनके अंबिया के नाम के साथ मौजूद हैं। तफसीलात जो भी हों उसमें सही हैं या गलत, इतना खुलासा ज़रूर मौजूद है कि जो कुरान ने कहा कि तुम्हारी किताब में हमें बता दिया था आज भी मौजूद है। इससे ना इन बातों को बयान करने से कुरान मजीद की हक्कानियत को वादे करना मकसूद हुआ करता है। इसी तरह तौरात में ये भी लिखा है आज की मौजूदा तौरात में कि ए यरूशलम यानी बैतुल मुकद्दस अपने बाल मुंडा और फेंक दे और ऊंची जगहों पे जाकर नौहा कर, क्योंकि खुदाविंद ने इस नस्ल को जिस पर उसका कहर पड़ा था मरदूद किया और छोड़ दिया है, कि बनी यहूदा ने मेरी नज़र में बुराई की, खुदाविंद कहता है घर में जो मेरे नाम का कहलाता है उन्होंने अपनी मकरूहात रखी और मेरे घरों को नापाक किया। हमें भी चाहिए मस्जिदों को पाक रखें, सिर्फ नापाक चीज़ों से पाक न रखें, अपने नापाक ख्यालात से भी पाक रखें। कुरान मजीद के अंदर ये आता है और किताबों में ये लिखा है कि जब यहूद की शर्मगेजियाँ
इस वक्त आई जब ये अपनी शरारत में इतना बढ़ गए थे कि अंबिया को भी कत्ल करने पे आमादा रहते थे। चुनांचे पहली मर्तबा में यसार अलैहिस्सलाम या यर्मिया अलैहिस्सलाम को कत्ल किया था और दूसरी मर्तबा हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम को कत्ल किया और ईसा अलैहिस्सलाम के कत्ल पे भी आमादा थे, वो तो अल्लाह ताला ने उनको उठा लिया। और तीसरे वाक्य में अल्लाह फरमाते हैं कि नबी अलैहिस्सलाम का जिक्र है तो तुम उदना कि अब समझ जाओ वरना अभी भी तुम्हें तबाह कर दिया जाएगा। ये जो यहूदियों की पहली तबाही थी जो कुरान में दो का जो जिक्र है उसमें ये मामला अल्लाह ताला ने बुख नसर के हमले से किया और दूसरी मामला जो तैतूस था उसके मामले से किया। कुरान मजीद के अंदर आता है इस तबाही के बाद जब हमने उनकी तबाही मचा दी तो उनको तौबा और इनामत मिली और हमने दोबारा उनको हुकूमत दी और फिर वो दोबारा से फिर वापस लौट आए। अल्लाह रब्बुल इज्जत के कानून और समझ लीजिए कि अल्लाह ताला का अटल फैसला रहा है कि जब कोई दीनी कौम दीनी मिल्लत कोई भी हो बद अखलाकी में फितना और फसाद में खून रेजी में जुल्म और जबर के अंदर और हक के मामले में बुग़्ज़ के अंदर और अमल में जब कोताही करती है और बेहयाई उस कौम का मिजाज बन जाती है, चंद लोगों में नहीं पूरी कौम का जब मिजाज बन जाती है फिर उनके अंदर हक को कबूल करने की इस्तेदाद बाकी नहीं रहती, सही बात वो कबूल ही नहीं कर पाते, वो सल्ब कर ली जाती है। तो यही उस वक्त बनी इसराइल के हालात थे कि जब पहली तबाही उनके ऊपर आई उस वक्त के हालात क्या थे। मैं जब ये पढ़ रहा था तो मुझे लग रहा था आज हमारे हालात भी बिल्कुल यही है। मैं दोबारा आपको पढ़ के सुनाता हूँ। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम और सुलेमान अलैहिस्सलाम के ज़माने के बाद जब इनके अंदर बुराइयाँ आनी शुरू हुई तो उनके अंदर ये मामला हो गया था कि मजहबी और अखलाकी पस्ती का यह आलम था कि झूठ फरेब जुल्म सरकशी फसाद फितना इनका शियार बन गए थे, हत्ता के गैरुल्लाह को पुकारना भी इनका सिलसिला शुरू हो गया था। अल्लाह ताला के कानून मोहलत ने उन्हें मोहलत दी और कानून रहमत ने उन पर रहमत की, उनके ऊपर इन तमाम बुराइयों के बावजूद अंबिया किराम के आने का सिलसिला मुस्तकिल जारी रहा वो नहीं रुका। लेकिन इन्होंने अंबिया की बात को ना माना, इनकी सरकशी और नाफरमानी बढ़ती चली गई, उनके उलमा और अखबार ने दुनिया के माल की खातिर हलाल को हराम और हराम को हलाल करना चाहा और उनकी आवाम ने किताबे इलाही को पीछे रखकर रसूम और रिवाज को अपना लिया और मासूम पैगंबरों का मजाक भी उड़ाया, सुन्नतों का मजाक उड़ाया, कत्ल करना शुरू कर दिया। तो फिर अल्लाह ताला की तरफ से फिर उनकी बेहयाई और बदबख्ती इस जिसारत के ऊपर जो है ना वो बदबख्ती के फैसले आ गए। सातवीं सदी कबल मसीह के आखिर दौर में बाबुल इराक के ऊपर एक ज़बरदस्त हुक्मरान था, उसका नाम था बुख्तनसर। इस ज़माने में बाबुल पर खुद एक बहुत बड़ी हुकूमत थी और एक ज़बरदस्त हुकूमत दुनिया में कहलाती थी, लेकिन इसके बिलमुकाबिल एक नैनवा की हुकूमत थी जो बहुत मुतमद्दिन थी, महज़ब थी। ये दो बड़ी बड़ी बादशाहतें उस ज़माने में उस इलाके में थी। फिर अल्लाह की शान एक वक्त आया कि नैनवा को तबाह कर दिया गया, फिर एक अकेली बादशाहत रह गई बाबुल की जो बहुत ज़्यादा बड़ी थी। चुनाचे जब बुख्तनसर निकला उसको मालूम हुआ कि मैं और आगे बढ़ सकता हूँ तो वो अपने इलाके से निकला और चलते चलते ईरान और बहुत सारी हुकूमतों के ऊपर उसने कब्जा किया, यहाँ तक कि जब यहूदा की सरजमीन यहूदी जो थे इन लोगों ने जब सुना कि वो बादशाह हमारी तरफ आ रहा है तो इन्हें मौत का नक्शा नज़र आने लगा। अब उन्हें समझ में आ गई कि यसरिया अलैहिस्सलाम और यर्मिया अलैहिस्सलाम ने जो हमें डराया था ना कि बात आ जाओ अपनी बदकिरदारी को छोड़ दो वरना तुम्हें तबाह और बर्बाद कर दिया जाएगा, तो इनको ये यकीन हो गया कि वाकई अंबिया की बात ठीक थी, हमने बात ना मानी। इस वक्त भी इनकी बदबख्ती का आलम यह था कि अल्लाह की तरफ से अजाब आता हुआ देख कर सुन कर दरवाजे पर खड़ा हो चुका, बादशाह करीब आ रहा है, दुश्मन जो है इनको तबाह करने के लिए अंबिया की बात को यकीन भी कर लिया। तब इन्होंने क्या किया, लड़ने का फैसला कर लिया कि नहीं हम उसको शिकस्त दें। यहां जरूरत थी तौबा इस्तिग़फ़ार की, तौबा इस्तिग़फ़ार करते अल्लाह को याद कसरत से करते माफी मांगते फिर लड़ते फिर कामयाब हो जाते, लेकिन जो कौम रुजू इल्लाह ना करे इनाबत इल्लाह ना करे नेकी तकवा ना अपनाए गुनाहों को ना छोड़े
और फकत हथियारों पर भरोसा करे और वो दीनी कौम हो तो फकत हथियारों से दीनी कौमें कामयाब नहीं हुआ करती। तो इन्होंने भी यही गलती की कि बजाय ये कि तौबा और सदकात के जरिए अल्लाह को मनाते फिर मुकाबला करते, इन्होंने अल्लाह को तो छोड़ा, दीन को तो छोड़ा, मुकाबले पर आ गए। और नतीजा ये निकला कि जब ये वक्त नजर आया फलस्तीन और शाम के जिस शहर से गुजरा बेशुमार यहूदियों को कत्ल किया, उनको वीरान करता रहा शहरों को और मस्मार करता रहा, हत्ता के बैतुल मुकद्दस यानी यरूशलेम के दरवाजे पे आके खड़ा हो गया। अब शायर यहूदा जो था इकोनिया, उसको और कुछ ना चारा बन सका और उसने हथियार डाल दिए। जैसे ही हथियार डाल दिए वक्त नजर फातिहाना अंदाज से दाखिल हुआ, बेशुमार लोगों को कत्ल किया और बाद रिवायत के मुताबिक 1,00,000 से ज्यादा लोगों को, जिसमें बूढ़े भी थे, जवान भी थे, मर्द भी थे, कैदी बनाया और उनको जानवरों की तरह हाँक कर यहाँ से बाबुल ले गया, जानवरों की तरह हाँक कर। और उसने खाली इनके बंदों को नहीं मारा, जितने तौरात के नुस्खे मौजूद थे सारे जला दिए, इनके मजहब को भी मिटाने की कोशिश की, फिर इनकी माल और दौलत सब लूट लिया जो आवाम के पास था वो भी लूट लिया, और जो बैतुल मुकद्दस में मौजूद था जब सुलेमान अलैहिस्सलाम ने बनाया था ना, इसके अंदर याकूत और बड़ी बड़ी कीमती चीज़ें लगी हुई थी, सब लूट लिया, ईंट से ईंट बजा दी। और ये दमिश्क के अंदर भी बेहिसाब यहूदियों को जो है ना उसमें जान के कहते हैं कत्ल कर दिया, लाखों इंसान को कत्ल वारत के बाद ये वापसी जाते जाते दमिश्क में भी इसी तरह तहतेह करता रहा यहूदियों को, हत्ता के कत्ल होते हुए इन यहूदियों को यकीन था कि ये हमें अंबियाए कराम के नाहक कत्ल की और उनकी मजाक उड़ाने की सजा दी जाए। इंसान को समझ भी आ जाए और फिर भी तौबा ना करें, जैसे हमें मालूम है कि सुन्नत के मुताबिक शादी करना क्या है, हमें मालूम है कि नामहरम से बातचीत करना हराम है, हमें मालूम है कि सूद खाना हराम है, इल्म के बावजूद जब हम अमल ना करें, इसको कहते हैं कि हक की जो कबूलियत है ना अंदर से इस्तेदाद खत्म। यही सब इनके साथ भी हुआ कि खुद यहूदियों की जुबान पे था कि हमने अंबिया का जो मजाक उड़ाया है उसकी हमें सजा मिल रही है। इब्ने कसीर ने अपनी तारीख में लिखा है कि बुखनसर जब बैतुल मुकद्दस में दाखिल हो चुका और सब कुछ तबाह बर्बाद उसने कर दिया, तो उसको इत्तला दी गई कि यहूदियों में एक नबी है यर्मिया, जिन्होंने तेरे आने से बहुत अर्सा पहले इनको बता दिया था कि ठीक हो जाओ, तौबा तायब हो जाओ, वरना अल्लाह का आदाब आ जाएगा। बड़ा हैरान हुआ कि मेरे आने की खबर किसने दी, कहा मुझे बुलाओ मिलना है। हज़रत यर्मिया अलैहिस्सलाम को इन यहूदियों ने जेल में डाल दिया था, तो उनको जब निकाला और बुखनसर के सामने पेश किया गया, बुखनसर ने बातचीत की और हज़रत यर्मिया अलैहिस्सलाम के इल्म से, तक़वा से, चेहरे के नूर से बड़ा वो खुश हुआ, मुतमईन हुआ, कहने लगा कि आप मेरे साथ बाबुल चलें, मैं आपको हुकूमत में एक बड़ा ओहदा दूंगा और आपके इल्म से और आपकी सोबत से मैं फ़ायदा उठाऊँगा। हज़रत यर्मिया अलैहिस्सलाम ने उसको जवाब दिया कि तेरे हाथों मेरी बदकिस्मत कौम का जो हाल हुआ है उसके बाद बाबुल जाना ये मुझे अच्छा नहीं लगता, मैं तो अब नहीं जाऊँगा, इन्हीं खंडरात पर ही ज़िंदगी गुजारूँगा। चनाचे वो खामोश हो गया, इनको यहीं छोड़ा और वो बाबुल रवाना हो गया। ये कुछ 70 साल का अरसा रहा है कि 1,00,000 से ज़्यादा यहूदी बाबुल में गुलामाना ज़िंदगी गुजारते रहे और जलील और रुसवा होते रहे, लेकिन अल्लाह की शान के उन 70 सालों में भी बार अम्बिया वहाँ भी मौजूद रहे उनको दीन सिखाने के लिए, कि उनको सजा तो मिली सरकशी और नाफरमानी की, लेकिन अल्लाह ताला ने क्या फैसला फरमाया कि भई इनसे आज़ादी छीन ली गई, इनसे इनका वतन छीन लिया गया, इनसे इनका माल छीन लिया गया, इनसे इनकी सल्तनत छीन ली गई, इनसे हर तरह की इज्जत और इख्तियारात छीन लिए गए, लेकिन चलो कलमा तो इनके अंदर मौजूद रहे, दीन तो इनके अंदर मौजूद रहे, कुछ ना कुछ सिलसिला बाकी रहे। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत की रहमत को देखिए कि इस हालत के इन लोगों पर भी जो कैद के आलम में हैं वहाँ बाद अंबिया के साथ रहे, बास को वही नबूवत अल्लाह ने अता फरमाई उन 70 सालों में कि दीन की बात इनके खानों में पड़ती है। जब मैं सुबह ये बात पढ़ रहा था ना, एकदम मेरे दिल में ख्याल आया कि 1498 में पुर्तगेजी आए
हिंदुस्तान, फिर 1600 में शुरू में ईस्ट इंडिया कंपनी आई, और फिर करते करते 1857 में जब ये आगे मामला बने तो मुसलमान इनसे तख्त ताराज सब छीन लिया गया, कुछ ना इनके पल्ले रहा, माल और दौलत इज्जत सब चली गई। तो फिर अल्लाह के एक नेक बंदे हजरत मौलाना कासिम नानोतवी रहमतुल्लाह अलैह ने 1866 में एक कस्बे के अंदर दारुल उलूम देवबंद की बुनियाद रखी। वो क्यों रखी? वाज़े बात थी, उन्होंने कहा कि मुसलमानों से सल्तनत, हुकूमत और दौलत, इख्तियार सब छीन लिया गया, चलो कम से कम उनका दीन तो महफूज रहे। वो चीज़ तो फिर इंशाल्लाह आ जाएगी, माल तो आती जाती चीज़ है, तो इनका दीन तो महफूज रहे। तो इस नीयत के साथ हजरत मौलाना कासिम नानोतवी रहमतुल्लाह अलैह ने दारुल उलूम देवबंद का क़याम फरमाया। आज जब मैं ये बात पढ़ रहा था तो दिल में दूसरी तरफ वो बात आ रही थी कि कैसे अल्लाह रब्बुल इज्जत अपने प्यारों से काम ले लिया करते हैं। अल्लाहु अकबर कबीरा। और ये जो यहूदियों को इत्तला दी गई थी उसका मामला भी ऐसा था कि तकरीबन 60 साल पहले, हम बयान तफसीलात ज़्यादा हैं और वक्त कम हो रहा है, तो बुख नसर के आने से 60 साल पहले यर्मिया अलैहि सलाम ने अपनी कौम को खोल के बता दिया था कि अब तुम्हारे साथ तौबा ना की तो ये सब कुछ होने वाला है। लेकिन उन्होंने हज़रत यर्मिया अलैहि सलाम को ही कैद में डाल दिया। जैसे आज करते हैं ना कि उलमा की बात नहीं सुनी, इनके जंगल से निकलो, फिर किसके जंगल में जा रहे? दीन से निकलना, अल्लाह हमारी हिफाजत फरमाए। तो 70 साल तक ये वहाँ जलील रुस्वा होते रहे, फिर बहरहाल अंबिया को दावत की बात करते रहे, उनके अंदर कुछ तौबा के असरात पैदा हुए, कोई नेकी के असरात पैदा हुए, गुनाह कुछ कम हुए, तो फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत की रहमत फिर मुतवज्जेह हो गई। फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने एक और बादशाह को भेजा जिसने बाबुल की ईंट से ईंट बजा दी और इनको आज़ाद किया। अच्छा, बनी इसराइल को ये तो यकीन आ गया था कि हमें सजा दिल मिल रही है अंबिया का मजाक उड़ाने का, ये उन्हें यकीन आ गया। लेकिन जब अंबिया ने उनको ये बताया था, यर्मिया अलैहिस्सलाम ने और यशायाह अलैहिस्सलाम ने उनको जब ये बताया कि तुम्हारे साथ तुम्हारी नाफरमानी की वजह से ये होगा, लेकिन उसके कुछ अरसे के बाद 70 साल के बाद एक और अल्लाह रब्बुल इज्जत भेजेगा बंदा जो बनी इसराइल का निजात दहिंदा होगा, खुदा का चरवाहा होगा और मसीह यानी मुबारक होगा, तो उनको उस कैद के अंदर एक उम्मीद थी कि चलो 70 साल के बाद हमें दोबारा इज्जत मिलेगी। बाबुल की वो इल्हामी बार जिसे अमूस के बेटे यसिया ने ख्वाब में देखा कि मैंने मखसूस किए हुए को हुक्म किया कि मैंने अपने बहादुरों को जो मेरी खुदाबंदी से मसरूर हैं वो मेरे कहर को अंजाम दें। रब्बुल अफवाज जंगी लश्कर की मौजूदा देता है और वह दूर मुल्क से आसमान की इंतहा की तरफ से आते हैं, और मैं मादियून वालों को उन पर चढ़ाऊंगा जो वहाँ पे फतह हासिल करेंगे। अब यहाँ क्या हुआ कि पहले तो बख्त नसर ने बाबुल से आकर यहाँ हमला किया और बैतुल मुकद्दस की यरूशलम की ईंट से ईंट बजाई और बनी सदाब यहूदियों को बेबाह कत्ल किया और 1,00,000 को यह कमोबेश को कैद करके ले गया। उसके बाद उसका इंतकाल हो गया और आगे एक बादशाह बना, उसका नाम था आज़ार। वो इतना बहादुर नहीं था लेकिन जालिम भी ज़्यादा था, बहादुर बुख्तसर से ज़्यादा नहीं था लेकिन जालिम भी बुख्तसर से ज़्यादा था और आयाश भी ज़्यादा था। उधर वो हुआ, इधर क्या हुआ, दूसरी तरफ अल्लाह ताला ने बाबुल को मिटाने के लिए और उसको तख्तो ताराज करने के लिए दूसरी तरफ क्या मामला हुआ, वो एक अजीब मामला है कि तकरीबन 635 कबल मसीह ईरान में दो हुकूमतें थीं, एक का नाम पारस था और एक का नाम मादियून था। मादियून या मेडिया इंग्लिश में समझ लीजिए, मादियून और पारस। तो यहाँ दो अलग अलग हुकूमत थी, ईरान के अंदर कबायली तर्ज की हुकूमत थी और ये दोनों की दोनों पहले नीनवा के जरिए के अंदर थी, उसकी बादशाही को तस्लीम करती थी। जब नीनवा तबाह हो गया तो इनमें से मादियून में इन लोगों ने कोशिश की कि हमें अपना कौमी तशफ़ अपनी आज़ादी और अपनी आज़ाद सल्तनत का ऐलान करना चाहिए, इनके अंदर एक हुक्मरान खानदान भी पैदा हो गया। लेकिन नीनवा के ख़त्म होने से बाबुल को जब और ज़्यादा उरूज मिला, उसकी शान शौकत बहुत ज़्यादा फैल गई, तो ये दोनों के दोनों
पारस वाले भी ईरान के दो हिस्से थे, दो बादशाहते थी, पारस वाले भी और मादियून वाले भी, ये बाबुल के सामने आजाद सल्तनत का ऐलान ना कर सके। ये सिलसिला चलता रहा हत्ता के 559 कास्मी में अचानक अल्लाह ताला की तरफ से ऐसे फैसले हुए कि केलवाद के जानशीन खोरस ने गैर मामूली हालात के साथ जो है ना वो आया और बढ़ा, और देखते ही देखते दोनों तरफ की हुकूमतों पर काबिज हो गया। बगैर जंग के, बगैर लड़ाई के, दोनों तरफ के लोगों ने इसको अपना बादशाह बना लिया और ये ईरान का वाहिद बादशाह बन गया। अहले फारस इसको गोरिश कहते हैं, यूनानी में इसका नाम साइरस है, इब्रानी में खोरस और अरबी में के खुसरू के नाम से मशहूर है। ये बादशाह बना। इसके बारे में इसको खुदावंद का चरवाहा और बनी इसराइल का निजात दहिंदा कहा गया है। तो बहरहाल जब ये बादशाह बन गया और पूरे ईरान के ऊपर सल्तनत जो है वो आ गई, तो यहाँ ये हुआ, वहाँ क्या हुआ कि बुखनसर का इंतकाल हुआ और उसका जो जानशीन था उसका नाम था बेल शाहजार, मैंने आधार पहले गलती से बोल दिया, बेल शाहजार वो आया जो बहादुर उतना नहीं था लेकिन आयाश और गालिब था। इधर क्या हुआ कि फारस के अंदर दो हुकूमतें थी, वो दो की एक हो गई, कैखुसरू जो है उसका बड़ा बन गया और उसकी बादशाहत बड़ी हो गई। इधर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इनको तबाह करने का फैसला कर लिया और ये जो बखनसर का जो जानशीन था बेल शाहजार, इसके जुल्म से इसकी रियायत परेशान थी और इसकी रियायत चाहती थी कि कोई बाहर से आए और हमें इससे निजात दिला। वो किसी इंकलाब के मुतमन्नी थे, ज़ालिम बादशाह के खिलाफ तो कर कुछ नहीं सकते थे। अच्छा, उस जमाने में ना दानियाल अलैहिस्सलाम जो बनी इसराइल के नबी थे और वो 100,000 लोगों में मौजूद थे और वहाँ पे उनकी दावत तबलीग और उनकी हिकमत की बातों की वजह से वो इतने ज़्यादा पॉपुलर हो गए थे कि वो हर एक के अंदर उनकी कबूलियत बन गई, दोस्तों में भी और दुश्मनों में भी। हत्ता कि ये जो मुख्तसर का जानशीन था बेल शाहजार, ये भी हुकूमत के मामले में उनसे कभी कभी मशवरे करता। मतलब दानियाल अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने वहाँ इज्जत दी और दानियाल अलैहिस्सलाम ने उसको जाके टोका, मना किया कि जो कुछ तू कर रहा है ये कुछ ठीक नहीं कर रहा। अल्लाह की शान, जो बेल शाहजार था ना, इसको दानियाल अलैहिस्सलाम ने खूब समझाया, ये ना माना। फिर एक दिन क्या हुआ, इसकी महबूबा ने कहा कि देखो वो जो बुखनसर बैतुल मुकद्दस से बहुत मुकद्दस बर्तन जो लेकर आया था ना, जुरूस बर्तन, उसमें हमें शराब पीनी, आज तक किसी ने उन बर्तनों की बेकरामी नहीं की थी, बुखनसर नहीं कर सका था, उठा के जरूर लाया था, रखे हुए थे, दोस्त था या दुश्मन की एक इज्जत होती थी कि नस्बत थी। तो अपनी महबूबा के कहने के ऊपर इसने जो महफिल सजाई गाने बजाने की, जिसमें इस किस्म की पीने पिलाने की चीज़ें भी थी, इसने बाकायदा उसमें शराब पी। अभी शराब पी ही रहा था, उसी ने उसको देखा, बेल शाहजार ने उसको ये देखा कि एक हाथ आया है जिसका जिस्म कोई नहीं, एक हाथ नजर आया और उसने सामने दीवार पर कुछ लिख दिया और उस हाथ का जिस्म कोई नहीं। ये तो लरस के रह गया, डर के रह गया। अब जब नशा खत्म हुआ तो इसने जनाब फिर लोगों को बुलाया, इल्म वालों को, और जो उनके पास जो भी कुछ मौजूद थे, नजूमी थे, काहिन थे, ज्योतिषी थे, जो भी, सबको बुलाया, कहा ये जरा पढ़ो और मुझे बताओ ये क्या है। बड़ा खौफजदा था, कोई इस मसले को हल नहीं कर सका। तो मलका ने कहा उसको कि देखो दानियाल अलैहिस्सलाम को तुम बुला लो, वो हकीम है, किरदार के बुलंद हैं, उन जैसा इस वक्त कोई भी नहीं है, तो वही गालिबन इसको हल कर सकते। उसने जनाब उनको बुला भेजा। हजरत दानियाल अलैहिस्सलाम के दरबार में पहुंचे तो बादशाह ने वाकया नकल किया कि भाई मेरे साथ ये हुआ, मैंने इन बर्तनों में ये किया और ये सब कुछ हुआ, और मैंने एक हाथ को देखा जिसका जिस्म कोई नहीं था, पीछे कुछ एक हाथ आया और लिख के चला गया, क्या लिखा है, हमसे हल नहीं हो रहा, आप बराए मेहरबानी इस मसले को हल कर दें, जो कीमत चाहते हैं मैं आपको देता हूँ। दानियाल अलैहिस्सलाम हंसे, कहने लगे भाई मुझे तेरे पैसे कोई नहीं चाहिए, मैं तुम्हारा मसला वैसे ही हल कर दूंगा, मुझे वो दिखाओ जगह कहाँ लिखी हुई है। फिर उन्होंने जब उसको पढ़ा तो उस बादशाह को कहा, ए बादशाह होश के साथ सुन ले, खुदा ने तुझको कुव्वत दी और दौलत दी और नबियों की औलाद तेरे हवाले कर दी, मगर तूने खुदा का शुक्र अदा ना किया और जिस नेक किरदारी की तुझसे तवक्को हो सकती थी वो पूरी ना की तूने। हद यह है कि तूने ऐसी मजलिस मुनाकिद की और बैतुल मुकद्दस के बर्तनों की तोहीन करके गोया तूने बैतुल मुकद्दस के बादशाह को चैलेंज कर दिया। ये नसीहत की।
तो कहते हैं कि फिर उस नोश्ते में उस खुदा ने लिखवाया, नोश्ता ये कहता है, जो लिखा हुआ ये कहता है कि खुदा ये कह रहा है कि हमने तुझको वजन किया मगर तू वजन में पूरा ना निकला, हमने तुझको वजन किया मगर तू पूरा ना निकला, कम निकला, हमने तेरी हुकूमत का हिसाब किया, इसको तमाम कर डाला और हमने तेरी हुकूमत पारा पारा करके फारस और मादियों के बादशाह को बख्श दी। ये यहाँ इसको कुछ जो है ना वो पेशिंगोई कर दी गई। और जब फारस का ये बादशाह, इसको खोरस भी कहा जाता है और कैफुसरू भी कहा जाता है, भी आपको नाम बताया थे, अरबी में कैफुसरू, इब्रानी में खोरस और यूनानी में साइरस, जब ये साइरस जो है यहाँ दाखिल हुआ बाबुल के अंदर फातिहाना अंदाज में, तो अल्लाह ताला की तरफ से फैसला हो चुका था और बाबुल तबाह कर दिया गया, ये फातह बन गए, तो हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम ने तौरात और सुहुफ़ अंबिया ये इस बादशाह को दिखाए और बताए, कहा कि देखो ये तो तुम अल्लाह की तरफ से भेजे गए हो, अपनी मर्जी से नहीं आए, और ये कौम जो है ना ये किताब इलाही को मानने वाली कौम है, इसको मुख्तसर यहाँ लेकर आया था और मुख्तसर ने इनको यहाँ गुलाम बना लिया था, ये कौम गुलाम नहीं है, ये खुदा की किताब को मानने वाली कौम है और तुम्हें खुदा ही ने भेजा है बेल शादार को तख्तो तराज करने के लिए, तुम खुदा की तरफ से भेजे, उन्होंने सारी बातें दिखाई। वो जब सारे उसने एविडेंस देखे, बातें सुनी, दाऊद सलाम की शख्सियत को देखा, तो बहुत जो है ना वो मुतासिर हुआ और कहने लगा मैं तमाम यहूदियों को आज़ाद करता हूँ, ये सारे वापस चले जाएं और वापस जाके बैतुल मुकद्दस में आबाद हो जाएं, और बैतुल मुकद्दस जो 70 साल से वीरान पड़ा है, तबाह हाल है, उसके लिए उसने ऑर्डर जारी किए कि उसको जैसा बना था पहले वैसा ही तामीर किया जाए और उसकी सारी पेमेंट शाही खजाने से अदा की जाए, वो उसने ऑर्डर जारी कर दिए और वो आगे फिर काम शुरू हो गया। तो मौजूदा जो तौरात है उसके अंदर भी इस किस्म की बातें लिखी हुई हैं, खोरस बादशाह की सल्तनत के। हाँ, तो अब क्या हुआ, यहूदी पहुंच गए यरूशलम, आज़ाद हो गए, अल्लाह ने दोबारा इज्जत दे दी, अब बैतुल मुकद्दस की तामीर इस खोरस जो कैफुसरू था साइरस इसकी बादशाह से आने लगी, अल्लाह की शान इसका साइरस का इंतकाल हो गया, इंतकाल के बाद इसका बेटा के बबाद बना, कम्बोचा जिसे कहते हैं, उसका भी 8 साल के अंदर इंतकाल हो गया, उधर अभी तामीर मुकम्मल नहीं हुई थी, बैतुल मुकद्दस एक बहुत बड़ी तामीर चीज थी। अब जब इसका कैफुसरू का चचाजाद भाई दारा ये बादशाह बना ना ईरान का, इसने देखा कि भी इसके अफसर, सरकारी अफसर ने देखा कि भी इतना पैसा वहां जा रहा है, उसको कुछ दुश्मनी हुई, कुछ गुस्सा आया, उसने जनाब अपने बादशाह को दारा को कहा कि ये पैसे अब नहीं जाने चाहिए, इधर से दारा का ऑर्डर आ गया कि अब मजीद पैसे नहीं जाएंगे, उधर काम रुक गया। तो वहां से फिर नबी आए और अल्लाह के नबी एक का नाम ज़करिया अलैहिस्सलाम था, ये पहले वाले ज़करिया बाद वाले नहीं है, यहया अलैहिस्सलाम के बेटे ज़करिया वो अलग है, ये आए और एक और नबी इनके साथ आए और दारा के दरबार में मुरासला भेजा, खत भेजा कि भाई बैतुल मुकद्दस की तामीर के लिए आपने रकम भेजनी बंद करवा दी है शाही ऑर्डर के जरिए, क्या आपको मालूम नहीं है कि ये तो साइरस ने कैफुसरू ने ऑर्डर दिया था, आप अगर अपने चेक करवाएं तो आपको बाकायदा यकीनन अपने सरकारी दफातर के अंदर आपके अपने बादशाही का लिखा हुआ खत मिल जाएगा, हुक्मनामा मिल जाएगा, आप बराए मेहरबानी उसको तलाश करें और इस काम को बंद ना होने दें और जो आप यहाँ से पैसे भेजते हैं जारी रखें। ये सारी बातें दारा ने जब ये बात मिली, दारा के अफसर ने तो बात कुछ और पहुँचाई थी, जब बात मिली उसने कहा तहकीक करो, तहकीक करने के बाद आज की जो इंजील है उसमें वो कहते हैं इंजील वाले तौरात वाले कि दारा को ये तहरीर मिल गई अपने दफ्तर से पुरानी लिखी हुई कि खोरस बादशाह की सल्तनत के पहले साल मुझ खोरस बादशाह ने खुदा के घर की बाबत जो यरूशलम है ये हुक्म जारी किया था कि वो घर और वो मकान जहाँ कुर्बानियाँ करते हैं बनाया जाए और उसकी बुनियादें मजबूती से डाली जाएं और खर्च बादशाह के खजाने से दिया जाए और खुदा के घर के सुनहरे रो पहले बर्तन भी जिन्हें यरूशलम से निकाल कर मुख्तसर यहाँ बाबुल ले आया था उसको भी वापस वहाँ ला के रखा जाए और यरूशलम की हेकल में अपनी अपनी जगह रख दिए जाएँ यानी खुदा की जगह रख दिए जाएँ।
दारा को जब अपने पुराने बादशाह का ये खत मिला तो इसने एक नया हुक्म जारी किया। इसने कहा कि मैं एक और हुक्म करता हूँ कि जो शख्स इस फरमान को टाल दे, इसके घर पर से कोई लट्ठा खींच कर ले जाए, वो खड़ा किया जाए, उसे फांसी पर लटका दिया जाए। यानी उसने नया हुक्म ये दिया कि जो आइंदा ऐसी कोई हरकत करे कि वहाँ पैसे नहीं जाने, तो उस बंदे को ही लटका दिया जाए, उसको फांसी दे दी जाए। और चुनाचे ये अम्बिया जो दोनों आए थे, इनकी जेर निगरानी दारा के पार ये सारे मामला हल हुए और तामीर मुकम्मल हो गई। चुनाचे उन्होंने इसराइल के खुदा के हुक्म के मुताबिक फारस के बादशाह खोरस और दारा के हुक्म के मुताबिक तामीर की और काम को अंजाम तक पहुँचाया। यहूद बनी इसराइल को भी एक बार फिर अमन इत्मीनान नसीब हुआ और उन्होंने अर्ज यहूदा में दोबारा अपनी हुकूमत को इस्तेवार किया। और चूंकि शाह बाबुल ने तौरात के तमाम नुस्खों को जला दिया था, ख़त्म कर दिया था, 70 बरस तक ये लोग खुदा की किताब से महरूम रहे। बनी इसराइल के इसरार के ऊपर हजरत उज़ैर अलैहिस्सलाम ने अपनी याददाश्त से मुकम्मल तौरात को असरन व तहरीर करवाया और ये लोग फिर ईमान और अमन और इज्जत की ज़िंदगी गुजारने लगे। तो अब मुकम्मल हो गया। अभी हमने जिक्र किया कुरान मजीद में जो 2 मरतबा का जिक्र है बनी इसराइल की तबाही और बर्बादी का, उसकी पहली तफसीलात कुछ जिक्र हो गई। अगली जो तफसीलात हैं वो इंशाल्लाह अगली इतवार को ज़िंदगी रही अल्लाह को मंजूर हुआ तो जिक्र होंगी। लेकिन खुलासा इसका शुरू में बता दिया गया था, उसकी मजीद इसको मैं समराइज कर देता हूँ कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान मजीद में 15वें सिपारे में यहूदियों को बताया कि देखो 2 मरतबा तुमने नाफरमानी की, दोनों मरतबा तुम जलील और रुसवा किए गए। अभी तीसरा मौका तुम्हें दे रहा हूँ। पहला मौका शरीयत मूसा का था, दूसरा मौका शरीयत ईसा का था, अब ये शरीयत मुहम्मदिया की बात है, इसके बाद मेरी शरीयत है कोई नहीं, ये आखिरी क़यामत तक के लिए। पहली दोनों मरतबों में तुमने बात को ना माना, तुम्हें जलील और रुसवा किया गया। सुन लो वही नौत तुम ना, अभी भी तुमने तीसरी मरतबे भी वही किया तो तुम्हारे साथ भी वही होना है जो पहले 2 दफ़ा हो चुका। तो उसकी तफसीलात इंशाल्लाह आइंदा आएंगी। अल्लाह ताला हमें इन बातों से सही समझ अता फरमाए और उलमा की कदर और दीन की कदर करने वाला बनाए। आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह। तौबा के कलिमात पढ़ लीजिए, बैत होना चाहे तो बैत की नियत भी कर सकते हैं, साथ साथ पढ़ लीजिए बिस्मिल्लाह أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. برحمتك يا ارحم الراحمين. الحمد لله الكلمات سے ہم توبہ تائب ہو چکے ہیں، 6 معمولات ہیں، اگر پابندی سے کریں گے تو انشاءاللہ دلوں میں اللہ کی محبت آئے گی۔ پہلی چیز استغفار، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ دوسری چیز درود شریف، اللہم صل علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم۔ دونوں چیزیں صبح شام 100 مرتبہ चलते फिरते काम काज के दौरान भी पढ़ सकते हैं। तीसरी चीज़ है कुरान मजीद की रोज़ाना तिलावत, 1 से 12 हो जाए तो बहुत अच्छा, नहीं तो 12.5 से 12 सही। और चौथी चीज़ है रुकू से कल्बी, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का ध्यान। 5वीं चीज़ है मुराक़बा और 6वीं चीज़ है राबता शेर। थोड़ी देर के जिक्र कल्बी कर लीजिए, आँखों को बंद कर लीजिए, सरों को झुका लीजिए, फिर ख्याल करके बैठिए कि अल्लाह की रहमत आ रही है, मेरे दिल में समा रही है और मेरा दिल कह रहा है अल्लाह अल्लाह।
لا إله إلا الله الحمد لله رب العالمين وصلى الله على النبي الكريم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم آپ کے عاجز مسکین بندے ہیں اللہ ظاہر میں بندے ہیں حقیقت میں نہایت ہی گندے ہیں یا اللہ ہمارے دلوں کی بندگیوں کو دور فرما ہمارے سینوں کو اپنے نور سے منور فرما ہمارے دلوں کو اپنی یاد سے آباد فرما رب کریم سینوں کو اپنی محبت سے لبریز فرما خطاؤں سے درگزر فرما عیبوں کی پردہ پوشی فرما رب کریم اپنی رحمتوں کی خوش پناہی نصیب فرما رب کریم سر کے بالوں سے لے کر پاؤں کے ناخنوں تک نیک تقویٰ عطا فرما حیا اور پاکدامنی والی زندگی عطا فرما بے حیائی سے محفوظ فرما رب کریم ہماری تنہائیوں کو پاکیزہ فرما ہماری مجالس کو پاکیزہ فرما ہماری راتوں اور باتوں کو پاکیزہ فرما رب کریم ہماری سوچ کو پاکیزہ فرما رب کریم اپنے مقبول بندوں میں ہم سب کو شامل یا اللہ پوری امت کے حفاظت فرما پوری دنیا میں جہاں جہاں مسلمان پریشان ہیں اللہ اپنی پریشانیوں کو دور فرما کشمیر میں فلسطین میں عراق میں شام میں اور جہاں جہاں مسلمان پریشان ہیں اللہ مسلمانوں کی پریشانیوں کو دور رب کریم دعوت اور تبلیغ کے کام کی حفاظت فرما جہاں اللہ اللہ کے خواب گاہوں کی حفاظت فرما تمام مساجد مدارس مراکز عربیہ کی حفاظت فرما اقامت دین کی کوششیں کرنے والوں کی حفاظت فرما رب کریم ہماری دعاؤں کو قبول یا الہ العالمین بہت سارے لوگوں نے دعاؤں کے لیے کہا اور جو کہنا چاہتے تھے نہیں کہہ پائے اور وہ لوگ جن کا حق ہے کہ ان کے لیے دعائیں کرتے رہا کریں رب کریم سب کے لیے خیر کے فیصلے یا اللہ ہم سب سے راضی ہوں یا الہ العالمین ہم سب سے راضی ہوں اللہ جو صاحب اولاد ہیں ان کی اولادوں کو نیک و کار فرما والدین کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنا متقیوں کا امام بنا اللہ اولاد کی خوشیاں عطا فرما اولاد کے غموں سے محفوظ فرما رب کریم ان گھروں میں جوان بچے بچیاں موجود ہیں قدر دان رشتے عطا فرما والدین کے لیے فرائض نبھانے آسان فرما رب کریم ہماری دعاؤں کو قبول فرما صلی اللہ تعالی علی خیر خلق سیدنا مولانا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین آمین.